हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आज के इस वीडियो में देखिए मिड रेंज पीसी बिल्ड। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए और आपका कोई सवाल सुझाव हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करिए। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर यहाँ पर दोस्तों लिया गया है इंटेल का i7 14 जनरेशन 14700KF, जिसमें कि आपको 20 कोर मिल जाते हैं और 28 थ्रेड मिलते हैं, जो काफ़ी अच्छी स्पीड ये प्रोवाइड कर देता है। मदरबोर्ड की बात करें तो यहाँ पर आसूस का ROG Strix Z790A मदरबोर्ड लिया गया है, जिसमें कि आपको Wi-Fi 7 मिल जाता है। और यहाँ पर रैम ली गई है ट्रेडेन की DDR5 6000 मेगाहर्ट्ज़ वाली, और इसमें 2 स्टिक ली गई हैं 16 GB प्लस 16 GB की। अब बात करते हैं दोस्तों SSD की। तो यहाँ पर सैमसंग की 990 प्रो SSD ली गई है 2 TB की। दोस्तों अगर आपको ये पार्ट्स लेने हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करिएगा। और बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की। तो दोस्तों यहाँ पर RTX 4080 सुपर लिया गया है आसूस का। आप चाहें तो गीगाबाइट का भी ले सकते हैं, उसका थोड़ा सा सस्ता है, 10-20 हज़ार रुपये का फ़र्क यहाँ पर आपको मिल जाता है। बात करते हैं कैबिनेट की। दोस्तों यहाँ पर ली एंड ली की कैबिनेट ली गई है, जो कि काफ़ी ब्यूटीफुल कैबिनेट है, ट्रांसपेरेंट ग्लास के साथ आती है। RGB मिड टावर ये कैबिनेट है और काफ़ी अच्छे फंक्शन आपको मिल जाते हैं। अब बात करते हैं पावर सप्लाई की। दोस्तों पावर सप्लाई में आप यहाँ पर आसूस का भी ले सकते हैं, वो थोड़ा महंगा है, लेकिन यहाँ पर कॉर्सियर मैंने आपको सेलेक्ट करके दिया है। 1000 वाट का पावर सप्लाई है, काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल जाता है। RGB फैन दोस्तों ली एंड ली के RGB फैन काफ़ी अच्छे चल रहे हैं, तो 120 mm के RGB फैन आप ले सकते हैं। तो टोटली यहाँ पर जो पीसी बिल्ड हो जाता है वो काफ़ी बेहतरीन हो जाता है। इसका प्राइस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया गया है। और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें टेक्निकल एनजी।
सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।